Morning students, myself Shirak Sukani from Dr. B.K. College Vapi, and I am going to teach you fundamental economics subject, and we will continue our chapter, that is elasticity of demand. Okay, so what is elasticity of demand? That is change in quantity demand as a result of changes in the demand determinants. Padha tha na? That is proportionate change in quantity demand to the proportionate change in the demand determinants. Now today and then we discuss there are three types of elasticity of demand, that is price elasticity, income elasticity and the cross elasticity. So today in this session we will discuss about the first, that is price elasticity of demand. So in this session we will discuss meaning, definition, types and the method, only one method, that is proportionate method. So first, what do you mean by price elasticity of demand? So in general, what is price demand? Elasticity chane do price demand. So price demand shows the relationship between price of the product and the quantity demand. तो यहाँ पे elasticity आया. तो elasticity में आपको क्या main याद रखना है कि what percentage change in demand as a result of changes in price, that is called as what price elasticity of demand. Clear? So first of all, what is price elasticity of demand? के price elasticity of demand indicates the change in quantity demand due to changes in its price. Clear? So what the price elasticity of demand indicate? Change in quantity demand of product due to changes in the price, whereas other factors remaining constant. Okay, and a demand change hoga due to change in price. So price elasticity of demand measure the degree of responsiveness of quantity demand of a product due to change in price. यानी प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड मेजर करेगा कि कितना परसेंटेज डिमांड ऑफ प्रोडक्ट चेंज होगा एज अ रिजल्ट ऑफ चेंज इन प्राइस. सो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इट इज़ व्हाट? इट इज़ अ डिवाइस टू मेजर द रेट ऑफ चेंज इन क्वांटिटी डिमांड इन रिस्पॉन्स टू चेंज इन इट्स प्राइस. क्लियर? सो इट इज़ अ डिवाइस, इट इज़ अ मेथड विच मेजर द रेट ऑफ चेंज इन क्वांटिटी डिमांड एज अ रिजल्ट ऑफ चेंज इन प्राइस. So how this is measured? So formula of price elasticity of demand is what? Okay, price elasticity of demand, it is measured as ratio of percentage or proportionate change in quantity demand due to percentage or proportionate change in the price. Okay, so price elasticity of demand ka how it is measured? It is measured as a ratio. Ratio and division karna hai. Kiske beech mein? Percentage change in quantity demand अपॉन परसेंटेज चेंज इन प्राइस. आप परसेंटेज वर्ड यूज़ करो या प्रपोर्शनेट वर्ड यूज़ करो, दोनों चलता है. ओके, सो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज़ व्हाट? इट इज़ रेशियो ऑफ परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी डिमांड टू द परसेंटेज चेंज इन प्राइस. आया समझ में? सो आप आइधर और कोई भी एक मीनिंग याद रख लो. व्हाट इज़ प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड? के प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड मेजर द डिग्री ऑफ रिस्पॉन्सिवनेस ऑफ चेंज इन डिमांड due to change in price. So it is a device to measure the rate of change in demand due to change in the price. And how it is measured? It is measured as a ratio of percentage change in quantity demand to the percentage change in the price. Clear? Now next, types of price elasticity of demand. Now ये syllabus में clearly mention नहीं किया price, but ये concept आपको आना ही चाहिए, तो ही हम लोग का जो नेक्स्ट टॉपिक है फैक्टर्स अफेक्टिंग डिमांड वो आपको क्लियर समझ में आएगा. क्लियर? चल फर्स्ट, व्हाट आर द टाइप्स ऑफ प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड? सो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड हैज, और वी कैन से देयर आर फाइव टाइप्स ऑफ प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. नाउ फर्स्ट टाइप, परफेक्टली इलास्टिक डिमांड. परफेक्टली इलास्टिक डिमांड, ओके. नाउ हियर आंसर, दैट इज इलास्टिसिटी का आंसर इनफाइनाइट आएगा, आप वैल्यू कैलकुलेट नहीं कर पाओगे, इन्फिनिटी आंसर आएगा. सो व्हाट इज परफेक्टली इलास्टिक डिमांड? व्हेन डिमांड फॉर द प्रोडक्ट चेंज, दैट इज इंक्रीज और डिक्रीज, इवन व्हेन देर इज नो चेंज इन प्राइस, इट इज नोन एज व्हाट? परफेक्टली इलास्टिक डिमांड. आ रहा है समझ में? कि डिमांड चेंज हो रहा है बट प्राइस में कोई चेंज नहीं आ रहा है, इन अ प्राइस रिमेनिंग कॉन्स्टेंट बट डिमांड ऑफ द प्रोडक्ट चेंज, दिस कंसेप्ट इज कॉल्ड इज व्हाट? परफेक्टली इलास्टिक डिमांड. सो हियर
Demand curve is straight line parallel to the x-axis, which indicate that demand change even though the price remain unchanged. Clear? So what is perfectly elastic demand? Uska answer infinite aega. Kyun infinite aega? Because yahan pe demand mein change aa raha hai, but price mein koi change nahi aa raha hai. Okay, so demand of the product change, that is increase or decrease, even when there is no change in price. This is called as what? Perfectly elastic demand. So here demand curve kya hoga? It is straight line parallel to the x-axis, which indicate that demand change even though there is no change in price. So yahan pe diagram dekh lo, x-x pe quantity demand dala, y-x pe price dala. Now when price of the product is OP, at that time demand is what? OQ. Clear? Now price remains same, demand fall hua, that is OQ1. Price remains same, demand increase hua, OQ1. So yahan pe demand kya hai? Demand same hai, yahan pe demand same hai. The and price is what? Sorry, demand change ho raha hai, demand change ho raha hai, but price mein koi change nahi aa raha hai. So here jo aapka demand curve hai, jo ye demand curve hai, इट इज़ स्ट्रेट लाइन पैरेलल टू द एक्स एक्सिस. ये एक्स एक्सिस से डिमांड का क्या होगा? स्ट्रेट लाइन पैरेलल टू एक्स एक्सिस, विच इंडिकेट दैट डिमांड ऑफ द प्रोडक्ट चेंज, डिमांड चेंज इवन दो प्राइस रिमेन अनचेंज. क्लियर? सेकंड, परफेक्टली इन इलास्टिक डिमांड. सो हियर इलास्टिसिटी का आंसर जीरो आएगा. ओके, सो व्हेन देयर इज अ चेंज इन प्राइस but there is no change in quantity demand, it is called as what? Perfectly inelastic demand. Now elastic and inelastic ka concept maine aapko samjhaya tha. Elastic mein kya hota hai? Demand change hota hai, and inelastic mein demand change nahi hota hai. To yahan pe perfectly elastic mein kya hoga? Perfectly elastic mein kya hua? Demand change hua, but there is no change in price. And perfectly inelastic mein kya hoga? Change in price but no change in demand. Okay, there is a change in price but there is no change in quantity demand. It is known as what? Perfectly inelastic demand. So here demand curve is what? It is vertical parallel to the y-axis, which indicate that there is no change in demand even though there is a change in price. Abhi yahan pe diagram mein dekho aap, x-axis is quantity demand, y-axis is price of the product. Here price is OP, at that time demand is OQ. क्लियर? नाउ प्राइस इंक्रीज हुआ या प्राइस डिक्रीज हुआ, बट डिमांड में कोई चेंज नहीं आया, डिमांड रिमेन अनचेंज. ओके, एंड देर इज नो चेंज इन डिमांड इवन दो देर इज अ चेंज इन प्राइस. इट इज कॉल्ड एज परफेक्टली इन इलास्टिक डिमांड. सो यहाँ पे क्या होगा कि जो आपका डिमांड कर्व है, जो ये डिमांड कर्व है, इट इज स्ट्रेट लाइन, इट इज अ स्ट्रेट लाइन वर्टिकल टू द वाई एक्सिस. जो आपका वाई एक्स है उससे पैरेलल है, वर्टिकल टू द वाई एक्सिस. ओके, और ये क्या इंडिकेट कर रहा है? डिमांड में कोई चेंज नहीं आ रहा है इवन दो देर इज अ चेंज इन प्राइस. इन प्राइस इंक्रीज डिक्रीज हो रहा है बट डिमांड में कोई चेंज नहीं आ रहा है. दैट इज व्हाट? परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड. थर्ड टाइप, यूनिटरी इलास्टिक डिमांड. यूनिटरी यानी इक्वल. ओके, सो आंसर क्या आएगा? वन. इट मीन्स कि प्रपोर्शनेट चेंज इन डिमांड is equal to proportionate change in price. It is known as what? Unitary elastic demand. यानि जितना price में change आ रहा है उतना ही same percentage demand में change आ रहा है. That is called as what? Unitary elastic demand. तो यहाँ पर आपको word use करना है, that is proportionate. कौन सा word use करना है? Proportionate. यानी proportionate change in demand is equal to proportionate change in price. इट मीन्स 5% प्राइस में चेंज आया तो सेम, दैट इज 5% डिमांड में चेंज आया. दैट इज कॉल्ड एज व्हाट? इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज इक्वल टू यूनिटी. ओके, सो भी आपके आप डायग्राम देखो कि एक्स एक्स पे क्वांटिटी डिमांड, वाई एक्स पे प्राइस. व्हेन प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट इज ओपी, एट दैट टाइम डिमांड इज ओ क्यू. व्हेन द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट राइज इज ओ पी वन, तो डिमांड फॉल हो गया क्यू टू. सबका डिमांड कब आया? इट मीन्स हमारे एग्जाम्पल में डेल्टा पी कितना है? 5%. 5% प्राइस में इंक्रीज आया तो 5% डिमांड में डिक्रीज आया. अभी प्राइस एंड डिमांड का रिलेशनशिप तो आपको पता है ना, इनवर्स. ओके, इट मीन्स
5% प्राइस में इंक्रीज आया तो डिमांड में 5% डिक्रीज आया। आया समझ में? यानी जितना परसेंटेज प्राइस चेंज हुआ उतना ही सेम परसेंटेज डिमांड में चेंज आया, दैट इज कॉल्ड इज व्हाट? यूनिटरी इलास्टिक डिमांड। सो आंसर इक व्हाट? इक्वल टू 1। देन रिलेटिवली इलास्टिक डिमांड। नाउ इन रिलेटिवली इलास्टिक डिमांड, व्हेन proportionate change in demand is more than proportionate change in price, it is called as what? Relatively elastic demand. So here price of the product changed by 5%, but demand of the product changes by 8%, it is called as what? Relatively elastic demand. यानी proportionate change in demand is more than proportionate change in price. अभी आप यहाँ पर डायग्राम देखो कि प्राइस में 5% फॉल आया, बट डिमांड में इंक्रीज कितना परसेंटेज आया? 8%। तो यहाँ पे आप देखो कि जो ये डिमांड का पोर्शन है, डिमांड का पोर्शन वो ज़्यादा दिख रहा है एज़ कम्पेयर टू प्राइस का चेंजेस। ओके, सो प्राइस 5% चेंज आया बट डिमांड में 8% चेंज आया, दैट इज़ व्हाट? रिलेटिवली इलास्टिक डिमांड। एंड उसका नेक्स्ट होगा रिलेटिवली इन इलास्टिक डिमांड। सो इन इलास्टिक में क्या होगा? व्हेन द प्रोपोर्शनेट चेंज इन डिमांड इज लेस देन प्रोपोर्शनेट चेंज इन प्राइस इज नोन एज व्हाट? रिलेटिवली इन इलास्टिक डिमांड। इट मीन्स प्राइस चेंज बाय 5% बट डिमांड ओनली चेंजेस बाय 3% इज कॉल्ड एज व्हाट? रिलेटिवली इन इलास्टिक डिमांड। सो यहाँ पर आपको डायग्राम में क्लियर कट समझ में आएगा कि 5% प्राइस में चेंज आया बट डिमांड में ओनली 3% चेंज आया। इट मीन्स जो ये डिमांड का पोर्शन है बहुत कम दिख रहा है एंड ये जो प्राइस का चेंजेस है वो ज़्यादा दिख रहा है। दिख रहा है ना बॉक्स? तो ये डायग्राम पूरा बॉक्स से आपको रिप्रेजेंट करना है। क्लियर? दैट इज व्हाट? रिलेटिवली इन इलास्टिक डिमांड। ओके, सो हम लोग ने 5 types पढ़ा। दैट इज परफेक्टली इलास्टिक में क्या होगा? परफेक्टली इलास्टिक में क्या होगा? डिमांड चेंज बट देर इज नो चेंज इन प्राइस। परफेक्टली इन इलास्टिक में क्या होगा? देर इज अ चेंज इन प्राइस बट नो चेंज इन डिमांड। थर्ड क्या पढ़ा? यूनिटरी। प्रोपोर्शनेट चेंज इन डिमांड इज इक्वल टू प्रोपोर्शनेट चेंज इन प्राइस। देन रिलेटिवली इलास्टिक। प्रोपोर्शनेट चेंज इन डिमांड इज मोर देन प्रोपोर्शनेट चेंज इन प्राइस। एंड रिलेटिवली इन इलास्टिक में प्रोपोर्शनेट चेंज इन डिमांड इज लेस देन प्रोपोर्शनेट चेंज इन प्राइस। आएगा समझ में? नाउ जो हर एक का मैं डायग्राम एक एक बार समझा देता हूँ कि परफेक्टली इलास्टिक। ओके, परफेक्टली इलास्टिक में कौन सा डायग्राम आया? ऐसा आया ना, यानी डिमांड में चेंज नहीं आया, सॉरी डिमांड में चेंज आया बट नो चेंज इन प्राइस। देन परफेक्टली इन इलास्टिक में कौन सा डायग्राम? देर इज अ चेंज इन प्राइस बट नो चेंज इन डिमांड। प्राइस में चेंज आया बट नो चेंज इन डिमांड। यूनिटरी में कैसे समझना है? कि प्रोपोर्शनेट चेंज इन डिमांड, जितना डिमांड में चेंज आया, ओके, उतना ही, सॉरी जितना प्राइस में चेंज आया। देखो यहाँ पे बॉक्स अगेन बराबर नहीं बना ना, एकदम एग्जैक्ट दिखाना है आपको। सपोज जितना परसेंटेज प्राइस में चेंज आया उतना ही परसेंटेज आपका डिमांड में चेंज आया। सो ये आपका डिमांड कब बनेगा? दैट इज व्हाट? ये जितना प्रोपोर्शनट उतना सेम प्रोपोर्शनट हो रहा है, दैट इज व्हाट? यूनिटरी। देन रिलेटिवली इलास्टिक में क्या पढ़ना है आपको? कि इन केस ऑफ रिलेटिवली डिमांड, परसेंटेज डिमांड चेंज इज मोर, प्रोपोर्शनट चेंज इन डिमांड इज मोर देन द प्रोपोर्शनट चेंज इन प्राइस। सो प्राइस का प्रोपोर्शन कम डालना है एंड डिमांड का प्रोपोर्शन ज़्यादा दिखाना है। ओके, सो आपका डिमांड का वैसे जाएगा थोड़ा। ओके, यानी प्राइस कम चेंज हुआ बट डिमांड ज़्यादा चेंज हो गया। एंड लास्ट रिलेटिवली इन इलास्टिक। इलास्टिक में क्या हुआ? इन इलास्टिक में क्या हुआ कि डिमांड कम चेंज हो रहा है एज कम्पेयर टू प्राइस, यानी प्राइस का प्रोपोर्शन ज़्यादा दिखाना है एंड डिमांड का प्रोपोर्शन कम दिखाना है। क्लियर? दिस इज व्हाट डिमांड कर्व। सो हियर वी डिस्कस अबाउट द 5 types ऑफ प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। सो ये कंसेप्ट खाली आपको समझना है। नाउ नेक्स्ट, मेजरमेंट ऑफ प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। सो देर आर मेनली 4 methods ऑफ मेजरमेंट ऑफ प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, दैट इज परसेंटेज मेथड, प्रोपोर्शनेट मेथड, टोटल आउटले मेथड
It is also called as total revenue method, geometric method, and the arc elasticity of demand. So these are the some method, but in syllabus we only discuss about one method, that is percentage method. कौनसा मेथड पढ़ना है? परसेंटेज मेथड और प्रोपोर्शनेट मेथड. बिकॉज सिलेबस में क्लियरली नहीं दिया है, ओनली इक्वेशन डाला है. ओके, सो इक्वेशन वाला एक मेथड है, दैट इज परसेंटेज मेथड और प्रोपोर्शनेट मेथड. सो व्हाट इज परसेंटेज मेथड और प्रोपोर्शनेट मेथड? अकॉर्डिंग टू दिस मेथड, प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इट इज मेजर्ड एज अ रेशियो बिटवीन प्रोपोर्शनेट चेंज इन क्वांटिटी डिमांड ऑफ अ प्रोडक्ट एज अ रिजल्ट ऑफ प्रोपोर्शनेट चेंज इन प्राइस. ओके, यानी परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी डिमांड. सो फॉर्मूला क्या होगा? परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी डिमांड टू द परसेंटेज चेंज इन प्राइस. नाउ परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी डिमांड, उसको सिंप्लीफाई कैसे करना है? चेंज इन क्वांटिटी डिमांड डिवाइडेड बाय ओरिजिनल डिमांड. ओके, एंड परसेंटेज चेंज इन प्राइस को क्या करना है? यहाँ पे डिवीजन है तो यहाँ पे बीच में डिवीजन दिख रहा है. ओके, दैट इज चेंज इन प्राइस डिवाइडेड बाय ओरिजिनल प्राइस. ओके, नाउ चेंज इन क्वांटिटी डिमांड, उसको हम लोग क्या इंडिकेट करेंगे? डेल्टा, डेल्टा क्यू, एंड ओरिजिनल डिमांड को ओनली क्यू. सो डेल्टा क्यू अपॉन क्यू डिवाइडेड बाय चेंज इन प्राइस, एंड डेल्टा पी अपॉन पी. सो सिंप्लीफाई करेंगे, सो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का अकॉर्डिंग टू द प्रोपोर्शनल मेथड व्हाट इज फॉर्मूला? डेल्टा क्यू अपॉन क्यू इंटू पी अपॉन डेल्टा पी. हियर डेल्टा क्यू क्या इंडिकेट करेगा? डेल्टा क्यू इंडिकेट करेगा चेंज इन डिमांड. चेंज इन डिमांड मतलब न्यू डिमांड माइनस ओल्ड डिमांड. ओके, ओनली क्यू क्या इंडिकेट करेगा? ओरिजिनल डिमांड. ओनली पी क्या इंडिकेट करेगा? ओरिजिनल प्राइस. एंड डेल्टा पी क्या इंडिकेट करेगा? चेंज इन प्राइस, दैट इज न्यू प्राइस माइनस ओल्ड प्राइस. ओके, सो दिस वी कैन एक्सप्लेन विद द हेल्प ऑफ वन हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल. नाउ price of the product is rupees 10, and at this price the quantity demand is 1000 unit. If the price falls to rupees 9, then the demand increases to 1200 units. So what will be the price elasticity of demand? So hum log ne yahan pe formula dal diya, delta p of delta q upon q into p upon delta p. Now ab sums dekho ki when price 10 tha, at that time demand kitna tha? 1000 यूनिट. नाउ व्हेन प्राइस फॉल्स एंड 9 हो गया, तो डिमांड इंक्रीज होकर कितना हो गया? 1200 यूनिट्स. ये आपको सम्स में दिया है. नाउ आपको डेल्टा क्यू फाइंड आउट करना है. नाउ डेल्टा क्यू क्या है? चेंज इन डिमांड. चेंज इन डिमांड, अभी आप देखो 1000 से 1200 हो गया, तो चेंज कितना आया? 200. क्लियर? सो डेल्टा क्यू क्या आएगा? 200. Q is what? Original. So original तो ये दिया था कि when the price of the product is 10, at that time demand is what? 1000. तो original demand कितना होगा? 1000. Clear? Multiply करना है. P यानी original price. So original price क्या था? 10. In short, first जो भी देंगे ना वो original होगा, and बाकी वाला new हुआ. So P original price 10. एंड डेल्टा पी यानी चेंज इन प्राइस. सो 10 से 9 हो गया, तो चेंज कितना आया? 1. दैट इज व्हाट? 1. सो जैसे आप मल्टीप्लाई 0 0 कैंसिल करेंगे, आपका आंसर क्या आएगा? 2 आएगा. आया समझ में? सो याद रखो कि प्राइस 10, एट दैट टाइम डिमांड इज 1000, तो ये ओरिजिनल आएगा. व्हेन प्राइस फॉल्स टू 9 एंड डिमांड इंक्रीजेस टू 1200, तो ये न्यू हो जाएगा, चेंज हुआ ना. ओके, सो डेल्टा क्यू क्या इंडिकेट करेगा ना? डेल्टा क्यू व्हाट इट इंडिकेट? इट इंडिकेट द चेंज इन डिमांड. सो 1000 से 1200 हो गया, यानी चेंज कितना हो गया? 200. डिवाइडेड बाय क्यू यानी ओरिजिनल डिमांड. ओरिजिनल डिमांड कितना होगा? 1000 इंटू पी ओरिजिनल प्राइस 10. एंड डेल्टा पी इज व्हाट? चेंज इन प्राइस. 10 से 9 हुआ, यानी चेंज कितना आया? 1 हो गया. सो अब डिविजन करोगे, मल्टीप्लाई करोगे, सो आंसर 2 आएगा. सो व्हाट इज द कंक्लूजन? प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज ग्रेटर देन 1 आया ना. सो ग्रेटर देन 1 इट इज कॉल्ड इज व्हाट? रिलेटिवली इलास्टिक डिमांड. जो हम लोग ने आगे टाइप पढ़ा ना कि परफेक्टली इलास्टिक में इनफाइनाइट होता है, देन परफेक्टली इलास्टिक इनफाइनाइट, परफेक्टली इन इलास्टिक 0, यूनिटरी इलास्टिक तो 1, देन रिलेटिवली इलास्टिक तो ग्रेटर देन 1, रिलेटिवली इन इलास्टिक तो लेस देन 1. सो 2 इज व्हाट? ग्रेटर देन 1. सो व्हाट इज द कंक्लूजन? इट इज रिलेटिवली इलास्टिक डिमांड. क्लियर ऑल ऑफ यू?
सो हम लोग का यहाँ पे टॉपिक कंप्लीट हुआ, प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड मीनिंग डेफिनेशन टाइप्स एंड द मेथड्स। कल हम लोग नेक्स्ट सेशन में पढ़ेंगे फैक्टर्स अफेक्टिंग प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। बाय, टेक केयर।